OMG। हे गाइस, आज हम जा रहे हैं अर्थक्वेक म्यूजियम सेंटर और आज हम काफ़ी लेट हो चुके हैं। अभी बज रहे 2, घड़ी दिख नहीं रही तो फिर चलो चलते हैं। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे पूरा डेकोरेशन कितने लोग OMG। लोग कपड़े जैसे सुखाते हैं इंडिया यहाँ में पे। कपड़े सुखाते हैं वैसे इधर मुर्गियाँ सुखाने के लिए डालिए। यहाँ से सीधा था, सीधा। फाइनली हम आ गए हैं। तो दोस्तों फाइनली हम पहुँच गए हैं अर्थक्वेक म्यूजियम में। दोस्तों हम अर्थक्वेक म्यूजियम देखने से पहले मैं उसके बारे में कुछ जानकारी आपको देना चाहूँगी। जैसे कि 21 सितंबर 1999 को ये भूकंप यहाँ पे हुआ था। ये ताइवान का सबसे बड़ा भूकंप माना जाता है। यहाँ उस भूकंप में सैकड़ों लोगों की जान भी गई थी, सैकड़ों लोग घायल हो गए। तो चलिए क्या है म्यूजियम में देखते हैं और आपको भी दिखाते हैं। तो दोस्तों ताइवान ऐसा देश है जहाँ पे हर वक्त कहीं ना कहीं भूकंप होते ही रहते हैं। तो ये म्यूजियम जो है भूकंप के ऊपर ही है। यहाँ पे ताइवान में जो भूकंप आया था 1999 में, उसे काफ़ी दिनों से हमें यहाँ पे आना था। फाइनली हम आ गए। काफी दिन हो गए, लोग बहुत से लोग देखकर जा भी चुके हैं क्योंकि 21 सितंबर 1999 को हुआ ये भूकंप। तो बहुत से लोग देखकर जा भी चुके होंगे। हम लेट और आ गए। ख़ास बात इस म्यूज़ियम की ये है कि यहाँ पे 2004 और 2006 का बेस्ट आर्किटेक्चर म्यूज़ियम का अवार्ड इस म्यूज़ियम को गया हुआ है। हालांकि ये स्कूल था, लेकिन ये स्कूल ग्राउंड में जहाँ पे भूकंप हुआ था, जो भूकंप की तीव्रता वहाँ पे स्कूल में ज़्यादा थी, तो इसलिए यहाँ पे जो स्कूल ही था, जूनियर हाई स्कूल था ये, तो ये जूनियर हाई स्कूल को ही उन्होंने म्यूज़ियम का शक्ल दी है। तो यहाँ पे रेट दिए हुए टिकट्स के, रेगुलर वालों के 50 एंटी, डिस्काउंट में 30 एंटी। ताइवान के कुछ माउंटेन हैं तो उनके बारे में यहाँ पे जानकारी दी हुई है। Thank you. Welcome. थैंक यू। ये देखो अर्थ का कोर दिखाया हुआ है, इनसाइड द अर्थ, और टेक्टोनिक प्लेट कैसे मूव होती है उसके बारे में दिया हुआ है इन्होंने। और ये देखो प्लेट्स का मूवमेंट कैसे चेंज होता है लैंड फॉर्म में। तो ये जो लैंड देख रहे हैं आप, ये अर्थक्वेक के टाइम पे ये ऊपर आ गया था। ये देखो ट्रैक कैसे पूरा नीचे से ऊपर आ गया था। जूनियर हाई स्कूल था तब। तो ये जो पॉइंट देख रहे हैं आप, ये ताइवान के अब तक के सबसे बड़े भूकंप पॉइंट है, जो कि अब सबसे बड़ा वाला है 7.3, जो कि 1999 में आया था। बहुत काफ़ी नुकसान हुआ था तब, देख सकते हो।
ये देखो रेल की पटरी पूरी मुड़ गई थी। तो दोस्तों आप मेरे पीछे जो बिल्डिंग देख रहे हो वो जूनियर हाई स्कूल की क्लासरूम थे। आप देख सकते हो कि उस क्लासरूम की जो हालत है उससे आप अंदाजा लगा सकते हो कि भूकंप की तीव्रता कितनी होगी और कितना बड़ा भूकंप होगा। पूरा स्कूल ही बर्बाद हो गया था। ऐसा क्लासरूम था उस टाइम पे। अच्छा हुआ उस टाइम पे कोई बच्चे पढ़ नहीं रहे थे क्लासरूम में। ये क्लासरूम है पूरा। इतने सालों बाद देख रहे हैं। हमें लगा कि हम ही है क्या म्यूजियम में, और बाकी के लोग भी आए हुए, क्योंकि काफ़ी पुराना हो गया अभी। मतलब 2001 को स्टार्टिंग हुई थी और अभी 2019 चल रहा है, तो काफ़ी दिन हो गए। तो सब काफ़ी मतलब सभी लोगों ने देख लिया है। 19 ईयर हुए। ये रेल ट्रैक उस टाइम का, जब भूकंप आया था तब रेल ट्रैक की ये हालत हो गई थी। अभी हम जाएंगे अर्थक्वेक इमेज गैलरी में। जब 1999 को भूकंप आया था उस टाइम पे 2415 लोग मिसिंग 29 डेड हुए थे। जो अभी तक लगभग मिले नहीं। 11,000 के ऊपर लोग थे जो इंजर्ड हुए थे और मिसिंग 29 लोग थे जो मिले ही नहीं थे। क्या हुआ था उनका कुछ पता ही नहीं था। अभी हमने टिकट ले लिया है 3:45 का और हमें लाइव मतलब अभी इन्होंने ऐसा सिस्टम बनाया हुआ है कि हमें अर्थक्वेक एक्सपीरियंस करने को मिलेगा। थोड़ी देर में हम आपको दिखाते हैं वहाँ पे। तो चलिए चलते हैं। अभी हम जा रहे हैं अर्थक्वेक एक्सपीरियंस करने के लिए सेकंड फ्लोर पे, जो रूम बनाया है उन्होंने वहाँ पर। तो कैसा फील हो रहा है अभी? थोड़ा डर लग रहा है। और ये रूम है जहाँ पे हम एक्सपीरियंस करने वाले हो। अभी हम अर्थक्वेक आया था 1:47 सितंबर 21, 1999 मेरे नंबर मेरा आदमी और पपाई कर रहे बिल्डिंग में वहाँ ऐसा तो है ना। बहुत सारे लोगों को मौत हुई थी। बाप रे बाप, 10,000 के ऊपर 2,000 लोग की मौत हुई थी। 10,000 के ऊपर लोग घर। कल्याणी, कैसा था फिर अर्थक्वेक एक्सपीरियंस रूम? डर लग रहा था। बहुत ज़्यादा। दिमाग में बहुत सारे थॉट आ रहे थे कि उस टाइम उन लोगों को कैसा फील हुआ होगा। बहुत डेंजर था। और वो दूसरा वाला थिएटर वो अच्छा था, बच्चों के लिए उन्होंने एंटरटेनमेंट रखा है। अच्छा, वो अच्छा था। तुझे नहीं पसंद नहीं आया? नहीं, इतना कुछ पसंद नहीं आया। वो बच्चों के लिए था। अभी हम बच्चे थोड़ी ना रहे। मुझे पता था वो बच्चों के लिए था, इसलिए मैं तुझे लेके गया था वहाँ पे। तेरे थॉट से मैं बच्ची हूँ। फिर ओ तेरे हरकतों से वही लगता है। ओ फाइनली हमारा पूरा म्यूजियम देखकर हो गया है। तो ये म्यूजियम इसलिए बना हुआ है कि जो 1999 का भूकंप हुआ था उसमें बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया था। लगभग 10 बिलियन के ऊपर नुकसान हुआ था और 2,000 के ऊपर लोग मारे गए थे उसमें, और 650 स्कूल थे जो पूरी तरह से बर्बाद हुए थे, और 50,000 के ऊपर बिल्डिंगें गिरी थी उस टाइम पे। तो ये
म्यूजियम इसीलिए बना हुआ है कि लोगों को पता चले कि ऐसे आने वाले भूकंप में हमें पता नहीं है कब भूकंप कब आए, कब नहीं, ये नेचुरल डिजास्टर है। तो इसके लिए हम पहले से प्रिपेयर रहे। और इसमें दिखाया है कि म्यूजियम में कि हम कैसे भूकंप के कैसे हैंडल कर सकते हैं, कैसे नहीं, खुद को कैसे बचा सकते हैं, लाइक एक्स्ट्रा। तो आपको हमारा व्लॉग कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। और तब तक के लिए बाय बाय।